नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल फार्मेसी स्टार अजय में आपका स्वागत है। दोस्तों, हम आज बात कर लेंगे, हम अपने YouTube चैनल के माध्यम से बताएंगे ग्रिलिंटव सिरप के बारे में। ग्रिलिंटव सिरप हम कहाँ यूज़ कर सकते हैं, क्या रोग है तो हम यूज नहीं कर सकते हैं, ये सब हम बताएंगे। इनसे आप यदि बीमारी किस किस बीमारी से ग्रसित है तो यूज न करें तो अच्छा रहेगा। दोस्तों, हम बताएंगे इनके यूज के बारे में। खांसी हो, एलर्जी हो, सर्दी जुखाम, नाक बह रहा हो, खुजली हो, कफ हो, फ्लू हो, पित्त हो, धूल से एलर्जी हो, सूखी खांसी हो तो हम इनका यूज कर सकते हैं। दोस्तों, आप किस बीमारी से संक्रमित है तो सिरप का इस्तेमाल न करें तो अच्छा रहेगा। किडनी से हो, किडनी की बीमारी से आप ग्रसित हो तो इनका यूज न करें तो अच्छा रहेगा। लीवर बीमारी से आप ग्रसित हो तो इनका यूज न करें तो अच्छा रहेगा। और यूज करना हो तो दोस्तों हम बताएंगे कि आप डॉक्टर से सलाह लेकर यूज करें। हार्ट से के ग्रिलिंटस हानिकारक भी हैं और आप हार्ट से भी संक्रमित हो तो ग्रिलिंटस का इस्तेमाल न करें तो अच्छा ही रहेगा। इन बीमारियों से आप ग्रस्त हो तो न ले कभी भी। दामा से हो तो भी मत लेना। धूम्रपान की लत हो तो भी मत लेना। काला मोतियाबिंद हो तो मत लेना। हृदय रोग हो तो मत लेना। गुर्दे की बीमारी हो या गुर्दे मतलब किडनी की बीमारी हो तो मत लेना। लीवर की बीमारी हो तो मत लेना। डिप्रेशन और किडनी का कैंसर भी हो तो मत ग्रिलिंटस सिरप का इस्तेमाल न करें तो अच्छा ही रहेगा। दोस्तों, हम इतना ही आज बताएंगे अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से। चलिए दोस्तों, फिर अगले वीडियो में बताएं अगले वीडियो में बताएंगे इसी तरह। हमारे यूट्यूब चैनल फार्मेसी स्टार अजय में आपका इतना ही आज। ओके दोस्तों।